हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक वर्मा में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। देख सकते हो गाइस, हमारे पास जेब्रोनिक का होम थिएटर आया है, जो कि हमारे इसमें अभी मैं दिखाऊंगा क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले मैं आपको प्लग लगा के दिखा देता हूँ। देख सकते हो गाइस, इसमें ऑक्स लीड हमारी लिखे आ चुकी है। तो मैं इसे मोड से बदल लूँगा, ब्लूटूथ पर कर लूँगा। ठीक है, तो मैं अभी गाने बजा के दिखा देता हूँ आपको। इसमें सब चीज़ वर्क कर रहा है, बस इसमें एक प्रॉब्लम है, आपको मैं अभी दिखाऊंगा। और गाइस, हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलते रहे डेली। तो देख सकते हो गाइस, हमने इसमें सॉन्ग प्ले कर लिया है। तो मैं दिखा रहा हूँ आपको, जैसे कि आउटपुट के स्पीकर पर लगा के, ये 2-in-1 जो हमारा रहता है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा इसमें लग चुके हैं। ठीक है, ब्लूटूथ इसमें देख सकते हो गाइस, आवाज़ बढ़िया आ रही है। और दूसरे वाले में मैं अभी पहले आपको दिखा देता हूँ वॉल्यूम, आवाज़ मंदी तेज़ करके। ठीक है, तो ये हमारी मंदी तेज़ आवाज़ में कर रहा हूँ, जैसे कि हमारे सही प्रॉपर वर्क कर रहा है। और तो दूसरी साइड में दिखा देता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो देख सकते हो गाइस, इसमें मंदी आवाज़ आ रही है। ठीक है, जो कि आपको सुनाई दे रही होगी। जैसे मैं मंदी तेज़ आवाज़ कर रहा हूँ तो हमारे कुछ भी इस पर फ़र्क नहीं पड़ रहा है। ठीक है, तो इसमें ये प्रॉब्लम है। देखते हैं क्या दिक्कत आती है इसमें। इसे खोल के देखते हैं, फिर इसे खोलने के बाद देखते हैं क्या है इसमें दिक्कत, क्या नहीं। ठीक है, तो सारे खोल लेंगे इसके पेज जितने भी हैं। तो हम इसे खोल लिया है हमने। फिर इसमें आपको मैं दिखा देता हूँ हमें क्या क्या चेक करना चाहिए और क्या क्या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले हमें जो हमारे आउटपुट के स्पीकर रहते हैं, इस आउटपुट के स्पीकर के लिए हमारी वहाँ पे वो जाती है लाइन, तो वहाँ पे हमें चेक करना होगा। ठीक है, तो यहाँ से हम इसे खोल लेंगे, हम इसे चेक कर लेंगे। ठीक है, तो मैंने वायर लगा चुका हूँ मैं इसके। तो वायर लगाने के बाद हम इसमें चेक करेंगे क्या दिक्कत है। सबसे पहले आपको ट्रैक करना सीखना है, जैसा कि हम ट्रैक करते हैं इसमें आईसी के, जो हमारे आईसी रहती है आईसी पे ट्रैक करके सीखते हैं। जैसे सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ आईसी के, सबसे स्पीकर के ये लगा लेता हूँ मैं जिग। ठीक है, तो देख सकते हो गाइस, इसमें सॉन्ग भी प्ले हो रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जो उनसे हमारा पहले इसमें मैंने स्पीकर में दिखाया, फिर मैं आपको जोन से हमारे दूसरे कॉलम के वायर है उस पर दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप ट्रैक करके देख सकते हो गाइस, जोन से भी आपके उसमें आउटपुट में जोन से में भी आपको आवाज़ नहीं आ रही हो, तो उस वाले पे ही ट्रैक करना है आपको। ठीक है, तो सारे हमें ऐसे चेक करने होंगे जहाँ पे भी हमारी आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, तो ये हमें ऐसे चेक करने होंगे जैसे मैं दिखा रहा हूँ। आउटपुट जहाँ से हमारे स्पीकर के लिए आउटपुट लगती है वहाँ से। तो देख सकते हो गाइस, यहाँ पे स्पीकर का आउटपुट है। तो आउटपुट पे से हमें एक पिन लगानी है जहाँ पे हमारी तेज़ आवाज़ आ रही है, एक तो ग्राउंड पे और एक जहाँ पे हमारी आउटपुट के लिए, दोनों के लिए जा रही होगी, दोनों स्पीकर के लिए। ठीक है, तो हमारी इस पर नहीं आ रही है। तो देख सकते हो गाइस, हमारे पे एक पे मंदी आ रही है और एक पे तेज़ आ रही है। तो हमें उस पर ही ट्रैक करना होगा जहाँ से हमारी मंदी आवाज़ तेज़ आ रही है। तो मैं इसे ट्रैक करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे आपके पास ये प्रॉब्लम आती है, तो अगर आपके ये प्रॉब्लम आती है तो इसे ठीक कर सकते हो। ठीक है, तो ये वाली हमारी प्रॉब्लम थी इस राइट से वो लेफ़्ट साइड वाली। ठीक है, तो ये लेफ़्ट साइड वाली प्रॉब्लम है, तो लेफ़्ट साइड से ही आपको ठीक करना होगा। तो ट्रैक करना होगा लेफ़्ट साइड से कहाँ पे हमारी कौन सी पिन कहाँ जा रही है। तो यहाँ से हमें ट्रैक करते हुए, जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ से गए, ये तो खाली है। फिर यहाँ से तो देख सकते हो गाइस, मैं जैसे ट्रैक करके दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ से फिर जंपर हो गया, जंपर से फिर आपके आईसी पे चला गया, वो उस पे पी पे। ठीक, वो कैपेसिटर पे, जहाँ पे हमारे यहाँ पे कैपेसिटर रहते हैं, और फिर यहाँ पे आईसी पे आ गया, जो उनसे हमारे इधर से हम इसे गिन सकते हैं। जैसे हमारी आईसी है तो इस पर आईसी पे चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमें कैसे चेक करना है मैंने दिखा दिया आपको आउटपुट के स्पीकर पे। तो मैं इसे पहले आईसी को निकाल लेता हूँ। आईसी हमारी इसमें ख़राब है, क्योंकि आईसी हम इसे बदल के देख लेंगे, क्योंकि इसमें आईसी भी हमारी ख़राब हो सकती है। फिर उसके बाद देखते हैं क्या प्रॉब्लम होती है इसमें, उसे हटाने के बाद आईसी को। तो गाइस, मैं इसे निकाल लेता हूँ, जो से कि हमारी इसमें आईसी के ऊपर हमारी हीट सिंक रहती है, इसे निकाल लेंगे। तो सील्ड वायर से आप इसे निकाल लेना, क्योंकि सील्ड वायर के बगैर निकालोगे तो इस पर आपको प्रिंट फट सकते हैं। तो जैसे आप इस पर आईसी को लगाओ, तो आईसी के ऊपर जो ये हीट सिंक लगी रहती है छोटी सी, तो इस पर आपको हीट कंपाउंड लगा लेना होगा। ठीक है, तो इसे हम पहले बोर्ड को ही पूरे को खोल लेंगे, जो सा हमारे 2-in-1 बोर्ड है, इसे पूरे को खोल लेंगे। तो इसे खोलने के बाद फिर देखते हैं।
आईसी को लगाते हैं। आईसी को लगाने के बाद सबकी सोल्डिंग अच्छी तरीके से करनी है। जो भी हमारी सोल्डिंग होएगी आईसी की, तो सारी जिग विग हटा लेंगे, बिल्कुल फ्री कर लेंगे। ठीक है, तो ये पूरा ही हट चुका है, कोई बात नहीं, इसे लगाएंगे बाद में। तो इसमें जिग मैं हटा लेता हूँ। फिर जौन सी दूसरी जिग है इसे भी हटा लेंगे, जौन सी बड़ी जिग है। ठीक है दोस्तों, ये हमारे कुछ टाइट सी खुलती है, तो इसे आराम से हटाना होगा, जिससे कि इसके और दूसरी साइड का वो निकल के ना जाए, कभी प्रिंट ना फट जाए। ठीक है, तो इसे ऐसे निकाल सकते हो। फिर मैं इसे आईसी को लगा लेता हूँ, जौन सी हमारी आईसी थी। आईसी को निकाल लेते हैं। आईसी को निकालने के बाद दूसरी हम आईसी को लगा लेंगे। ठीक है, तो सिल्ड वायर से आप इसे हटा सकते हो आईसी को। ठीक है, पहले मैंने आपको वो दिखाया हटा के, फिर इसे आईसी को निकाल लेता हूँ। आईसी देख सकते हो गाइस, मैंने आईसी निकाल चुका हूँ इसी की। तो जौन सी हमारी आईसी थी ये निकल चुकी है। तो ये आईसी हमारी कौन सी रहती है, इसमें 20-25 आईसी रहती है। तो 20-25 आईसी इसमें ख़राब हो सकती है, तो इसे बदल लेंगे। 20-25 आईसी को चेंज करके देख लेंगे कौन सी हमारी सही है या ख़राब है। ठीक है, तो ऐसी प्रॉब्लम में हमें आईसी चेंज करनी है। अगर कहीं कैपेसिटर फूल रहा है तो कैपेसिटर भी आप वहाँ से चेंज कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो यही प्रॉब्लम है। पहले इसकी आईसी लगा के देख लेंगे और फिर दूसरी चीज़ देखेंगे क्या दिक्कत है इसमें आईसी के बाद। ठीक है, आईसी की सीधी की तरफ से मैंने बता रखा, वीडियो भी बना रखी है इस पर। और अगर आपको पिन आउट नहीं पता है तो आप वीडियो देख सकते हो कल की जाके, कैसे हम इसकी पिन आउट निकाल सकते हैं आईसी की भी, कोई सी भी आईसी हो। ठीक है, तो हम इसे सफा कर लेंगे अच्छी तरीके से, जो भी हमारे पिन है ये आईसी की, और फिर हीट सिंक लगा लेंगे, हीट कंपाउंड लगा के। ठीक है दोस्तों, मैं इसे लगा रहा हूँ, जो सा कि हमारी इसकी वो रहती है हीट सिंक, उसे अच्छी तरीके से लगा लेंगे। ठीक है, तो सब पे अच्छी तरीके से सोल्डिंग कर लेंगे, जो हमारे जितने भी ये पिन है। तो ये हमारा आईसी के ऊपर हीट सिंक अच्छी तरीके से लगी रहनी चाहिए, जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको। ठीक है, तो ऐसी हमें लगा लेनी है आईसी को। फिर उसके बाद देखते हैं, इसे सफ़ा करते हैं। फिर अच्छे तरीके से थिनर से आप सफ़ा कर सकते हो ब्रश की सहायता से, जैसे मैं दिखा रहा हूँ, क्योंकि इसमें हल्की सी भी सोल्डिंग रह जाती है तो इसमें शॉर्ट सर्किट का खतरा बन जाता है। तो इस वजह से हम इसे सफ़ा करते हैं, क्योंकि बेर जो जितनी भी हमारी वीडियो आती है तो हमें उसमें इसे अच्छे तरीके से सफ़ा कर लेना होगा, क्योंकि इसमें अगर ज़रा सी भी सोल्डिंग रहेगी, जैसे हम सोल्डिंग कर रहे हैं, और अगर सोल्डिंग रह जाती है इसमें, तो उसमें शॉर्टिंग का खतरा बन जाता है। उसमें कुछ भी आईसी भी फूक सकती है, उसमें यह कैपेसिटर भी ब्लास्ट हो सकता है उसके वजह से भी। ठीक है, तो इसे हम जिग को लगा लेंगे। इसमें बस उल्टी सीधी देख लेंगे, जिधर से भी हमारी उल्टी सीधी है, जैसे हटानी है, जैसे हटाई थी ऐसे लगा लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने जिग लगा लिया है, और इसके माइनस प्लस आप देख सकते हो ट्रैक करके, कौन सा माइनस है कौन सा प्लस है। तो मैंने लगा लिया है ये। फिर देखते हैं इसके गाने बजा के। ठीक है दोस्तों, दिखा रहा हूँ मैं जैसे आपको। तो हमारी इसमें अब भी मंदी आवाज़ आ रही है, तो मैं इसे दिखाऊंगा फिर आपको कि क्या दिक्कत है। इसके बाद भी हमारी आईसी के बाद भी उनसे मैंने एक जम्पर ये वायर लिया है, और एक इधर का हमारा पीएफ रहता है। ठीक है दोस्तों, तो हमें पीएफ पे से जो सा हमारा पीएफ रहता है, जो सा हमारे कार्ड से इनपुट आती है, कार्ड से इनपुट जो आ रही है हमारी वहाँ तक आवाज़ वो वीक कर रहा है। ठीक है, तो वो वीक के वजह से हम इसे पीएफ जहाँ पे हमारे पिन आउट नंबर 2 रहती है उसकी, तो मैं इसके पहले आपको दिखा देता हूँ। जो सा हमारे कैपेसिटर रहता है इनपुट वाली साइड पे, आउटपुट पे नहीं, इनपुट जो वो रहता है हमारा पीएफ, उस पे से पीएफ पे से एक लेग ओपन कर लेंगे, जो उनसे कि हमारी आईसी की पिन नंबर 2 पे से आप जो उनसे आईसी की पिन नंबर 2 रहती है, उस पे हमारे पिन नंबर 2 हमारी इनपुट रहती है। तो इनपुट से हम इसे ट्रैक करके यहाँ पे हम इसे लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देख सकते हो गाइस आप, यहाँ पे हम इसे लगा लेंगे, क्योंकि कार्ड से भी हमारी यहाँ पे इनपुट आ रही है, और ये भी हमारी कार्ड से जो इनपुट आ रही है वो आईसी पे हमारी इनपुट है पिन नंबर 2 पे। तो वहाँ से ट्रैक करके आप इसे लगा सकते हो 20-25 आईसी को। तो यहाँ से ट्रैक कर लेंगे और यहाँ से हम इसे चला सकते हैं। ठीक है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हम इसे एक लेग ओपन करके यहाँ पर हम इसे चला सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे आपको लगाना है और फिर इसे चलाना है, जैसे ऐसे करके। अगर जो हमारी वीक आवाज़ आती है, तो जो उनसे कि हमारे कार्ड से इनपुट आ रही है उस पे से हमारी वीक आवाज़ आ रही है। तो देख सकते हो गाइस, मैं इसे ओपन कर लिया मैंने, बिल्कुल बंद करके फिर इसे चालू कर रहा हूँ। तो मैं इसे जैसे आपको दिखा देता हूँ।
लगाने के बाद स्पीकर के वायर, ठीक है। तो अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो दूसरी साइड दिखा देता हूँ मैं, ये भी हमारी अच्छी तरीके से वर्क कर रहे हैं, ठीक है, देख सकते हो गाइस। तो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।